नमस्कार। सबसे कॉमनली की जाने वाली सुनने की जांच को प्योर टोन ऑडियोमेट्री या सिर्फ ऑडियोमेट्री भी कहते हैं। इस टेस्ट रिपोर्ट के ग्राफ से हम ये जान सकते हैं कि क्या सुनने में कमी है, यदि है तो किस कान में या फिर दोनों ही कान में, कितनी कमी है और किस टाइप का हियरिंग लॉस है। सुनने की जांच कैसे की जाती है और ऑडियोग्राम के बारे में अन्य बेसिक जानकारी के लिए मेरा पिछला वीडियो देखें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इस टेस्ट में ये जानने की कोशिश की जाती है कि हर फ्रीक्वेंसी की साउंड को कम से कम कितना लाउड होने पर व्यक्ति उसे सुन पाता है। हर फ्रीक्वेंसी के लिए उसके लाउडनेस लेवल को चार्ट पर प्लॉट किया जाता है। फ्रीक्वेंसी या पिच एक्स एक्सिस पर होती हैं, लो फ्रीक्वेंसी से हाई फ्रीक्वेंसी तक। वॉल्यूम या लाउडनेस, जिसे डेसिबल में नापा जाता है, वाई एक्सिस पर होती है। ऊपर धीमी और नीचे ऊंची आवाज़ें होती हैं, मतलब सबसे ऊपर 0 डेसिबल और सबसे नीचे 120 डेसिबल। ऑडियोग्राम रिपोर्ट में दो अलग अलग रंगों से 4 लाइनें बनाई जाती हैं। दाहिने या राइट ईयर के लिए रेड कलर का इस्तेमाल होता है, आर फॉर आर। ब्लू या ब्लैक कलर का इस्तेमाल लेफ्ट या बाएं कान के लिए किया जाता है। इसे आप बी फॉर बायां भी कह सकते हैं। ग्राफ के नीचे सिंबल्स का अर्थ दिया होता है, जैसे कि सर्कल्स राइट एयर कंडक्शन के लिए और क्रॉसेस लेफ्ट एयर कंडक्शन के लिए। बोन कंडक्शन दिखाने के लिए ब्रैकेट्स का इस्तेमाल किया जाता है। नॉर्मल व्यक्ति धीमी आवाज़ें भी सुन लेगा, मतलब कम डेसिबल पर भी सुन पाएगा, तो उसका ग्राफ ऊपरी हिस्से में आएगा। WHO के मुताबिक 20 डेसिबल से ऊपर। हियरिंग लॉस वालों के ग्राफ 20 डेसिबल से नीचे आएंगे। माइल्ड हियरिंग लॉस ऊपर, मॉडरेट बीच में और सेवियर हियरिंग लॉस नीचे। मतलब जिन्हें सबसे ज़्यादा सुनने की कमी होती है, उनका ग्राफ सबसे निचले हिस्से में आता है। पर ऐसा कम ही लोगों में होता है कि लाइन बिल्कुल सीधी हो। हियरिंग लॉस के दो सबसे कॉमन कारण हैं, बढ़ती उम्र का हियरिंग लॉस और नॉइज इंड्यूस्ड हियरिंग लॉस, मतलब तेज आवाज़ों के कारण होने वाला हियरिंग लॉस। इन दोनों केसेस में ज़्यादातर हाई फ्रीक्वेंसी हियरिंग लॉस होता है, जिससे हाई पिच या पैनी आवाज़ें सुनने में दिक्कत होती है। इनमें ग्राफ सीधा नहीं होता, बल्कि हाई फ्रीक्वेंसीज पर नीचे आता है। मतलब लो फ्रीक्वेंसीज पर हियरिंग नॉर्मल होने के बावजूद ग्राफ हाई फ्रीक्वेंसीज में नीचे आ सकता है। इसे हम स्लोपिंग कर्व भी कहते हैं। हाई फ्रीक्वेंसी हियरिंग लॉस का शक कैसे किया जा सकता है, ये जानने के लिए मेरा वीडियो साइंस ऑफ हियरिंग लॉस देखें। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आइए जानें कि ग्राफ से कैसे पता चलता है कि किस तरह का हियरिंग लॉस है। टाइप्स ऑफ हियरिंग लॉस के लिए मेरा शॉर्ट वीडियो देखें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कंडक्टिव हियरिंग लॉस में एयर कंडक्शन में कमी होती है, लेकिन बोन कंडक्शन का ग्राफ सही रहता है। मतलब एयर कंडक्शन 20 डेसिबल्स के नीचे और बोन कंडक्शन नॉर्मल, मतलब 20 डेसिबल्स के ऊपर। इस तरह का हियरिंग लॉस ज़्यादातर केसेस में दवाई या ऑपरेशन से ठीक हो जाता है। सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस में एयर कंडक्शन और बोन कंडक्शन दोनों ही ग्राफ सुनने में कमी दिखाते हैं, मतलब 20 डेसिबल के नीचे होते हैं। इन केसेस में हियरिंग एड्स की ज़रूरत होती है। वीडियो में मैंने आपको बहुत ही बेसिक जानकारी दी है। ऑडियोग्राम को
मरीज की तकलीफ और कान के चेकअप के संदर्भ में समझा जाता है। इसमें कई बारीकियां हैं। प्योर टोन ऑडियोग्राम को और भी डिटेल में किया जा सकता है और हियरिंग के कई दूसरे टेस्ट भी होते हैं। इसलिए ऑडियोग्राम की रिपोर्ट एबनॉर्मल होने पर ईएनटी सर्जन की सलाह अवश्य लें। धन्यवाद।